नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर अंजू गुप्ता, सिटी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल भोपाल से। आप सभी जानते हैं कि इस समय कोरोना का वैक्सीन हमारे देश में आ भी चुका है और लग भी रहा है, परंतु हमें फिर भी कोरोना के प्रति लापरवाह नहीं होना चाहिए, क्योंकि कोरोना के कुछ केसेस तो अभी भी आ ही रहे हैं और हमें हमेशा इसमें सावधानी रखनी पड़ेगी। तो सबसे पहले हमें कोरोना को पहचानना पड़ेगा। कैसे पहचानेंगे? लक्षणों के द्वारा। पहला लक्षण जो हमने आमतौर पे मरीजों को देखा, क्योंकि हम 1 साल से इन मरीजों को देख ही रहे हैं, तो पहला लक्षण जो सबसे कॉमन पाया गया वो था बुखार। बहुत तेज़ नहीं, हल्का बुखार, 99 से 101 डिग्री फ़ारेनहाइट तक, 3 से 4 दिन तक रहने वाला बुखार अक्सर मरीजों में देखा गया, ज़्यादातर मरीजों में। इसके बाद क्योंकि ये वायरस नाक और मुंह के ज़रिए जाता है, तो सूखी खांसी अगला लक्षण है। सूखी खांसी आना यानी हमें तुरंत सावधान हो जाना चाहिए कि बुखार के साथ सूखी खांसी आई तो ये कोरोना हो सकता है और इसकी जांच करा लेनी चाहिए। विशेषज्ञ तो ये भी मानते हैं कि गीली खांसी भी हो सकती है, नाक का बंद होना भी इसका लक्षण हो सकता है, परंतु अगर कंपेयर करेंगे तो सूखी खांसी ज़्यादा कॉमन है। इसके बाद नाक में गंध को पहचानने की क्षमता और मुंह में स्वाद लेने की क्षमता में कमी आना, ये भी लक्षण हमारे कोरोना के मरीजों में देखे गए हैं। परंतु कोरोना का जो नया वायरस आजकल आया है उसमें ये लक्षण कुछ कम है, फिर भी हमें इसे नज़रअंदाज नहीं करना है। अगला, हमारे गले में खराश। गले में खराश आने पर भी हमें कोरोना के लिए सोचना पड़ेगा, क्योंकि गले में खराश भी पेशेंट्स में देखा गया है। अब ये लक्षण मैं एक एक करके बता रही हूँ कि शुरुआती लक्षण बुखार, फिर सूखी खांसी, फिर गंध और स्वाद चले जाना, फिर गले में खराश आना। इस तरह के सीक्वेंस में देखा जाता रहा है, इसलिए हमें इन पे ध्यान देना है। गले में खराश, क्योंकि वही मैंने कहा नाक और मुंह के ज़रिए ही वायरस गया है, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी श्वसन तंत्र, इसमें ही सबसे ज़्यादा असर होगा। इसके बाद जो लक्षण बहुत कॉमन देखा गया है, जो ना सिर्फ कोरोना में बल्कि कई और वायरल डिजीज़ेस में कॉमन है, वो है दर्द। सिर दर्द, मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों में दर्द, पूरे शरीर में दर्द, हड्डियों में दर्द। ऐसा कई वायरल डिजीज़ेस में देखा गया है, डेंगू चिकनगुनिया में भी देखा गया है। तो यदि गले में खराश, खांसी, गंध का चले जाना, स्वाद का चले जाना, इसके साथ सिर दर्द या मांसपेशियों में दर्द भी है, शरीर के जोड़ों में दर्द है, कमज़ोरी है मांसपेशियों में, तो हमें कोरोना के लिए तुरंत सतर्क हो जाना चाहिए। अब इन लक्षणों के अलावा एक लक्षण और है जिस पर ध्यान कम ही जाता है, वो है दस्त। आप कहेंगे कोरोना का इससे क्या संबंध? कोरोना किसी भी रास्ते से जो हमारे शरीर के अंदर जाने का रास्ता देता है वहाँ से जा सकता है। तो यदि कोरोना मल द्वारा किसी मरीज़ में गया तो वहाँ इन्फेक्शन करेगा, तो उस मरीज़ में खांसी और खराश होने की जगह दस्त लग सकते हैं पेट दर्द के साथ में। तो इन लक्षणों को हम कभी नज़रअंदाज ना करें। कभी भी ऐसा कुछ हो तो डॉक्टरों की सलाह ज़रूर लें। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, सावधानी रखेंगे तो सुरक्षित रहेंगे। धन्यवाद। कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी करें, और हमारे चैनल एशिया नेट न्यूज़ हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और इसके नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।